दोस्तों नमस्कार। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल संजय ज्ञान ट्यूब में। तो दोस्तों बात करेंगे आज कि अगर कॉल आता है तो हमें आवाज़ नहीं आती, यानी साउंड की आवाज़ नहीं सुनाई देती, जो भी हमने रिंगटोन लगाई है वो भी नहीं सुनाई देता, और अगर आती भी है तो बहुत कम। तो दोस्तों चलते हैं आज की वीडियो में, हम इस वॉइस ना आने का सॉल्यूशन करते हैं कि किस प्रकार से आप अपना मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं और सेट कर सकते हैं अगर कोई भी फॉल्ट है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर, और यहाँ पे हम लोग सबसे पहले चलते हैं सेटिंग पर। सेटिंग ओपन किया। अब इसमें दोस्तों आपको खोजना है साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पे देखिए ये ऊपर की साइड में ही है साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो दोस्तों यह है ऊपर की, अगर आपका साउंड पे लगा है तो यहाँ से आपको क्लियर आवाज आएगी, अगर वाइब्रेशन पे लगा है तो आपको सिर्फ मोबाइल कॉल आने पे वाइब्रेट होगा। अगर यहाँ पे गलती पे किसी ने छेड़खानी करके म्यूट पे लगा दिया तो यहाँ से आपको कॉल नहीं मिलेगी, कॉल आएगी लेकिन वॉइस नहीं मिलेगी। तो दोस्तों इसको आपको साउंड पे ही रखना है। इसके बाद में अगर कॉल आई और आपको साउंड बहुत कम मात्रा में सुनाई दिया तो इसके बाद आपको जाना है वॉल्यूम पे। वॉल्यूम पे जाइए, यहाँ पे देखिए बहुत सारी सेटिंग रहती है कि रिंगटोन के लिए आप इतना बढ़ा के रख लीजिए लगभग, और इसके बाद इसको बैक कर दीजिए। देखिए ये हमारा जो भी रिंगटोन लगा है वो आपको बोलने लगा कितनी आवाज होगी। इसको हम ऑफ कर देते हैं। ये हमारा जैसे वॉल्यूम था। अब इसके बाद में दोबारा से मैं आपको बता देता हूँ ये वॉल्यूम में क्या है। यहाँ पे जो भी एडजस्टमेंट करना हो वॉल्यूम का तो आप यहाँ से कर सकते हैं। मीडिया में जो रिंगटोन आप सुनते हैं या वीडियो सुनते हैं उनका साउंड कितना रखना है, और नोटिफिकेशन में नोटिफिकेशन ये है कि अगर आपका मैसेज आएगा तो कितना कॉल रखने वॉइस रखना चाहते हैं, और इसके बाद अगर कॉल आता है तब भी आपको यहाँ से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। इसके बाद सिस्टम के लिए ये वाला रहेगा, और इसके बाद AI असिस्टेंट के लिए, अलार्म के लिए फुल हमने कर रखा है। तो दोस्तों यहाँ से अगर वॉल्यूम आपको कम मिल रहा है तो यहाँ से आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है कि एक आपको यहाँ से अभी बैक आना है। अगर आपको ये सारा सेटिंग करने के बाद भी आपको नहीं मिल रहा है तो अब इसके बाद आपको एक सेटिंग कर लेनी है। यहाँ पे आपको सर्च करना है, सर्च बार में डू नॉट डिस्टर्ब। ये डू नॉट डिस्टर्ब जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का। इसको आपको ओपन करना है। इसके बाद दोस्त अगर आपका गलती से कभी ये जो ऑप्शन है इसको आपने ऑफ कर दिया तो यहाँ से भी आपको कॉलिंग नहीं मिल पाती है, कॉल का साउंड नहीं मिल पाता है। यानी कि आपने इसको अगर लगा दिया तो आपको यहाँ से कोई भी कॉल आएगी तो आपको वॉइस नहीं सुनाई देगा। यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब वाला होता है कि आपको कोई भी डिस्टर्ब ना करे। तो दोस्तों इसको फिर से अगेन हमें सेटिंग पे ही जाना है और फिर से सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। डू नॉट डिस्टर्ब नीचे आ गया। इसके बाद हमें इसको हमेशा ऑफ करके ही रखना है, तभी हमें इसे कॉल आने पे साउंड मिलेगा, कॉल आने पे वॉइस मिलेगी और हमें जानकारी भी मिलेगी हमारे फोन पे कॉल आ रहा है। तो दोस्त ये सेटिंग थी डू नॉट डिस्टर्ब की, और अपना जो भी आपने साउंड लगा रखा है, आपने सेट कर रखा है, उसका वॉल्यूम भी बढ़ा के रखें, तभी आपको आसानी से आपको वॉल्यूम मिलेगा, साउंड मिलेगा। तो दोस्त इस प्रकार की वीडियो आप तक पहुंचती रहेंगी। इसके लिए दोस्त आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, और इस वीडियो को दोस्त अपने दोस्तों के ग्रुपों तक जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कोई प्रॉब्लम हो तो उनका भी सॉल्यूशन मिल सके। तो दोस्त मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।